गहरे सरसब्ज जंगल में एक चंचलावर होशियार बंदर राजू अपने दोस्तों के साथ हंसी खुशी रहता था। जंगल में हर रोज़ खुशियों की महफिल सजी रहती। हर नगोलो हरी हरी रे घास पर गोता फांदता, छोटू खरगोश ज़मीन में सरनंगे कूदता और शेरो हाथिया अपनी लंबी सोंड से पानी के फवारे बनाकर सबको हंसाता था। लेकिन आई एक दिन जंगल में खतरे की आहट सुनाई दी। दरख्तों के शाखें झूमने लगें, परिंदे खौफजदा होकर अड़ने। गुडर थार एक खौफनाक चीता शेर खान जंगल में आ चुका था। वो नहायत मगरूर और जालिम था। इसकी चमकदार आंखें जैसे